जमुना जो एक किनारे 7 घाट, केल का घाट। कतरे कई केलन के लटके रहे जल पारा, आगे पीछे कोई नहीं सब शोभित बराबर। दिवाला थम्बन की नरमाई अतंता, छाया पाट गली मंदिरों थले उजल रेत चिलकता। कई चो कठौरा खेलन के छाया पाट शीतला, खूबी जुबाना के सके रेत मोती निर्मला। कच्चे पक्के केलों कतारे एक खूबी और खुशबोए, जुदी जुदी जिनसों शोभिता सुंदर चौक में सोए। सैया आवत जिला नको निकस मंदिरों द्वारा, ये समया कय न जाओई शोभा सिपत अपार। एक हाथ पहुंचा बड़े बन को चितई दलोई चाहता, उत चला किनारे जमुना हदली बोई सईता। एक हाथ पहुंचा बड़े बन को चितई दलोई चाहता, उत चला किनारे जमुना हदली बोई सईता, हदली बोई सईता। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। जमुना किनार पर स्थित केल वन के केल के गुच्छे जमुना जल पर पंक्तिबद्ध रूप में प्रतिबिंबित हो रहे हैं। वे न आगे दिखाई देते हैं और न ही पीछे, सभी समान रूप से सुशोभित हैं। जमुना जल पर प्रतिबिंबित केलों के सुकोमल स्तंभ दीवार की भांति दिखाई देते हैं। इनके पत्तों की छाया वन उपवन की गलियों एवं मंदिरों तक पहुंचती है। इनके नीचे की रेती अति उज्जवल दिखाई देती है। खेल वन में खेलने के लिए विभिन्न चौक है, उन पर केल के पत्तों की शीतल छाया रहती है। भूमि की निर्मल रेती मोती की भांति चमकती है, उसकी विशेषता वर्णन नहीं किया जा सकता। केले के स्तंभ पर लगे हुए कच्चे पक्के केलों के गुच्छों में, इस केलों के गुच्छों में यह विशेषता है कि उनकी सुगंध निकलती है। इनकी विभिन्न प्रकार की जातियां केल वन के सुंदर चौकों में सुशोभित हैं। जब सभी सखियां रंगमहल के मंदिरों के द्वारों से निकलकर जल क्रीड़ा के लिए इस ओर आती हैं, इस समय की शोभा वर्णन शब्दों के द्वारा नहीं हो सकता। यह केल का घाट बड़ा वन तक फैला हुआ है। यहाँ पर सखियां झूलों पर झूलती हैं। यमुना तट तक फैले हुए इस घाट के दक्षिण के ओर नींबू अथवा लिवई का घाट है। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। घाट लिवई का। क्षत्रिय लिवई न की सुगंध शीतलाती छाए, पेद जुदे जुदे लंबी डारियां मिल गईया माओ माए। कई विध के फल लटकता जल पर बनी जो हारा, लटके जबेर जड़ाव ज्यों ऐसे बन की रति किनारा। या विध फल छाया मिने बन में झूमत अंदरा, कौं हारे कौं फिरते कई रंगा चंद्रवा सुंदरा। शोभा तले रेतिया की कहाँ कौं छाया ऊपरा, कहीं न जाए लिबोई घात की शोभा अचरज तले भीतरा। पेड़ जुदे जुदे गहरी छाया सब पेड़ों क्षत्रिय का, देख देख के देखिए जानो सबसे ये थौरने का। ताम छोड़ आगे चल्या तरफ बचे पासा, इन बन की शोभा क्यों कहूं जितनी तो हो तबिलासा। जब खेले इत सखियां श्याम श्यामा जी संगा, तब शोभा इन बन के लेत अलेखे रंगा, लेत अलेखे रंगा। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। घाट लिवई को हिंदी
सरलार्थ। यहाँ पर नींबू के वृक्ष छतरी की भांति सुशोभित हैं। इनकी सघन छाया में शीतल एवं सुगंध वायु बहता है। इन अलग अलग वृक्षों की लंबी लंबी शाखाएं एक दूसरे के साथ जुड़ी हुई हैं। इन वृक्षों में असंख्य फल लटके हुए हैं। यमुना जल पर प्रतिबिंबित ये फल पंक्तिबद्ध दिखाई देते हैं। इस वन का किनार इस प्रकार है कि यहाँ के वृक्षों से मानो मोती लटक रहे हो, ऐसा प्रतिबिंब जमुना जी में पड़ता है। इस वन की छाया में इसके फल लटकते हुए दिखाई देते हैं। यहाँ के कतिपय वृक्ष पंक्तिबद्ध हैं तो कतिपय गोलाकार में चंद्रमा की भांति सुंदर दिखाई देते हैं। इस वृक्षों की सघन छाया में भूमि की रेती चमकती है। इस प्रकार नींबू के घाट के आश्चर्यजनक शोभा का वर्णन नहीं किया जा सकता। यहाँ के वृक्ष अलग अलग होने पर भी इनकी छाया सघन होने से ये छतरी की भांति लगते हैं। बारंबार देखने पर ऐसा लगता है यही स्थान सर्वाधिक सुंदर है। यह वन रंगमहल की दीवार से भी आगे 16 पहल 16 हाथ के कुंदा चेबचा के साथ लगता हुआ विस्तृत है। इस वन की शोभा का वर्णन कैसे करें। यहाँ पर नित्य प्रति आनंद विलास होता है। जब यहाँ सब सखियां श्री श्याम श्यामा जी के साथ क्रीड़ाएं करती हैं, तब इस वन की सुंदरता असंख्य गुना बढ़ जाती है। जब यहाँ पर सखियां श्री श्याम श्यामा जी के साथ क्रीड़ाएं करती हैं, तब इन वन की सुंदरता असंख्य गुना बढ़ जाती है। इन वन की सुंदरता असंख्य गुना बढ़ जाती है। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। घाट अनार का ये बन खूबी देता है, चल्या दोरी बंद हारा, फल न कसकी कांगरी, लटकत जलनारा, केतिक छाया जला पारा, केतिक छाया वारा, ये दो बराबर चली जमुना बांध किनारा। घाट अनार को अति भलो, ये कल छतरी सब जाना, कत बड़ काऊ न देखिए, छाया गेरी सब समान। जो जा घाट बन देखिए, जानो ये वन विषय का, एक से दूजा आदि का, सो कालो काऊ विवेका। कौ फूला कौ फला बने, कौ पात रहे अति बाना, जुदी जुदी जुगते मांदपा, जानो बहु रंग मणि कंचना। इन पेड़ों को भी क्यों कहूं, देख बनाओ ये खुशाला, रोशन रेता खुशबोए बान, आए लगा दीवाला। इन पेड़ों को भी क्यों कहूं, देख बनाओ ये खुशाला, रोशन रेता खुशबोए बना, आए लगा दीवाला, आए लगा दीवाला। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। घाट अनार का हिंदी सरलार्थ। अनार के वृक्षों के इस वन की यह विशेषता है कि यहाँ के वृक्ष पंक्तिबद्ध हैं। इनके फल कांगरी की भांति लटके हुए हैं। इन वृक्षों की थोड़ी छाया जमुना जल पर पड़ी है तो थोड़ी छाया तट पर है। यमुना जी के पूरे तट तक यह छाया इसी प्रकार समानांतर दिखाई देती है। अनार का यह घाट इतना सुंदर लगता है कि मानो ये सभी वृक्ष मिलकर एक छत्र बने हुए हैं। इनकी सघन छाया कहीं भी कम या अधिक न होकर सर्वत्र समान रूप से
दिखाई देती हैं। इनकी यह विशेषता है कि जहाँ पर जो घाट तथा वन दिखाई देते हैं वही सर्वाधिक विशेष लगते हैं। ये सभी घाट एवं वन एक दूसरे से अधिक शोभायमान हैं, उनका कहाँ तक वर्णन करें। इस वन में कहीं फूल, कहीं फल, कहीं कहीं पत्ते दिखाई देते हैं। इस प्रकार यहाँ पर विभिन्न युक्ति से मंडप बना हुआ है, जो सोने के अंदर जड़े हुए विभिन्न मणि की भांति प्रतीत होता है। इन वृक्षों की विशेषता का वर्णन कैसे करें। इनको देखते हुए अति प्रसन्नता होती है। चमकती हुई रेती वाला यह सुगंधित वन रंग भवन की दीवार तक पहुंचा हुआ है। रंग भवन की दीवार तक पहुंचा हुआ है। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। अमृत वन पाट घाट का। दो पुलों के बीच में शोभित सातों घाट, तीन बाएं तीन दाहिने, विचथम चांदनी पात। अमृत वन अति शोभित घाट पात काजे, आगु दरबाज निकात, बन बन जो सुंदर ये। कई रंग के इत वृक्ष है, नीले पीले से लाल, क्यों कहूँ शोभाई न मुखा, जाकी पूरन सिपत कमाल। अखोड़ा अंजीरा बनामृत, ऊपर छाया अंगूरा, एक छाया पात दीवाल लो, क्यों कर बरन ये नूरा। कई रंग एक पात में, कई रंग फूल फाला, अब क्यों बरन में न जुबा, कई बन शामिला। केचे रंग एक पात में, केचे रंग एक फूला, केचे रंग एक फाल में, केचे रंग दाल मूला। हे बन जो दैन भात की, रोशन करता समान, आप अपन रंग ले उठता, कोई सके न कहूँ भान। कई मेवे इन बान में, केति कहूँ जिनासा, जुदे जुदे स्वाद के विद के, जानो एक से और सरासा। इन पेड़ों को भी क्यों कहूँ, देख बन वही ये खुशाला, ये रेत रोशन खुशा बोए बन, ये निरखत बदले हाला। इन पेड़ों को भी क्यों कहूँ, देख बन वही ये खुशाला, ये रेत रोशन खुश बोए बन, ये निरखत बदले हाला, ये निरखत बदले हाला। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। अमृतवन पाट घाट का हिंदी सरलार्थ। जमुना जी पर स्थित केल एवं बट के पुल के मध्य में 7 घाट सुशोभित हैं। इनमें 3 दाईं और एवं 3 बाईं ओर हैं। मध्य में पाट का घाट है, उसमें विभिन्न स्तंभों एवं चांदनी की शोभा है। इसी पाट के घाट पर अमृतवन सुशोभित है। रंगमाल के द्वार के सम्मुख स्थित यह वन अत्यंत सुंदर शोभायुक्त है। यहाँ पर नीले, पीले, श्वेत, लाल आदि अनेक प्रकार के वृक्ष हैं। इनकी शोभा स्वयं में ही इतनी विलक्षण है कि उनका वर्णन इस जीवा के द्वारा कैसे करें। इस अमृतवन में अखरोट एवं अंजीर के वृक्ष भी सुशोभित हैं। इन पर द्राक्षा की लताएं फैली हुई हैं, जिनके पत्तों की छाया सघन होकर
जाम की दीवार तक पहुंची हुई हैं। इसके अलौकिक तेज का वर्णन कैसे किया जाए। इनके एक पत्ते में भी अनेक प्रकार के रंग दिखाई देते हैं। इसी प्रकार फूल एवं फल भी विभिन्न रंग के हैं। मैं जीवा के द्वारा इनका वर्णन कैसे करूं। यहाँ पर विभिन्न प्रकार के वन सम्मिलित हो गए हैं। न जाने यहाँ पर एक पत्ते में कितने रंग हैं। इसी प्रकार यहाँ के एक एक फूल, फल, शाखाएं तथा मूल में भी अनेक प्रकार के रंग प्रतीत होते हैं।